दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे गांव की जहां हजारों पक्षी आत्महत्या करते हैं। तो दोस्तों, असम राज्य में स्थित जतिंगा गांव में स्थानीय पक्षी तथा बाहरी पक्षी सितंबर में आत्महत्या करते हैं। कहा जाता है कि पक्षी सितंबर में रात को 7 बजे से लेकर 10 बजे तक इमारतों आदि से टकराकर आत्महत्या करते हैं। इसमें वैज्ञानिकों का कहना है कि रात के अंधेरे में तेज हवा के कारण पक्षी इमारतों से टकरा जाते हैं, लेकिन यह 1910 से लगातार चल रहा है। तो दोस्तों, ऐसे ही फैक्ट्स के लिए लाइक करें।